क्या हो गया? लगता है तूफान आया था और तूफान में सारे खिलौने गड्ढे में गिर गए हैं। इतने सारे खिलौने, ये देखो रंग बिरंग के खिलौने, सारे खिलौने गड्ढे में गिर गए हैं, मिट्टी के अंदर दब गए हैं। इन सभी को अब तो बाहर निकालना पड़ेगा एक एक करके। अब इन सभी को बाहर निकालते हैं, देखते हैं क्या निकलता है। ये देखो, अरे ये क्या, ये तो मोर निकला, ऑरेंज कलर की मोर, कितनी सुंदर मोर है। वाह, बहुत अच्छे, वाह बहुत बढ़िया। तुम यहीं पे रहो, चलो अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये क्या, ये तो खतरनाक जंगली जानवर है। चलो इसको भी बाहर निकाल देते हैं, इसका भी हेल्प कर देते हैं। तुम भी बाहर आ जाओ और इसे भी बचा ली। अरे अब क्या निकलता है, चलो अब देखते हैं। अरे ये क्या, ये तो स्नेक है, बहुत ही खतरनाक स्नेक है। ये तो लगता है काट भी लेगा। चलो इसको भी बाहर निकाल देते हैं, इसका भी हेल्प कर देते हैं। हेल्प करूंगी तो ये नहीं काटेगा। चलो इसे भी बाहर निकाल दे, अभी इधर ही रहेगा। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये भी खतरनाक जानवर है। इतने सारे खतरनाक जानवर कैसे आ गए गड्ढे में? चलो कोई बात नहीं, इन सभी को बाहर निकाल देते हैं। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये क्या, ये एक और खतरनाक जानवर आ गया। चलो तुम्हें भी बाहर निकाल देती हूँ, तुम भी इन सभी के साथ यहीं पे रहो अच्छे से। अब ये क्या, ये तो स्पाइडरमैन है। चलो तुम सभी की रक्षा करना, यहीं पे रहो स्पाइडरमैन। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये तो और भी खतरनाक जानवर निकल रहे हैं। चलो इसे भी बाहर निकाल देती हूँ, तुम भी यहीं पे रहो। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये तो स्पाइडरमैन है। वाह, चलो बहुत बढ़िया। चलो तुम भी स्पाइडरमैन, तुम दोनों साथ में ही रहना और सभी की रक्षा करना। चलो अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे एक और खतरनाक जानवर निकल गया। इतने सारे जानवर आ गए हैं, गड्ढे में फंस गए हैं तूफान में। इन सभी को बाहर निकाल देती हूँ। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। ये तो मोटू है, कितना क्यूट मोटू तुम लग रहे हो। चलो तुम्हें भी बाहर निकाल देती हूँ, तुम्हारी भी हेल्प कर देती हूँ। चलो तुम इन सभी के साथ में मजे करो, अच्छे से रहो। चलो तुम यहीं पे रहो। अब देखते हैं, इतने सारे तो निकल गए। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये क्या, ये तो घोड़ा है, कितना सुंदर घोड़ा है, हरा कलर की घोड़ा। वाह, कितना अच्छा लग रहा है। चलो तुम भी इन सभी के साथ रहो, इसे भी बाहर निकाल देती हूँ। अब यहीं पर तुम भी रहो। चलो अब देखते हैं अब क्या निकलता है। एक और स्पाइडरमैन है। वाह, चलो स्पाइडरमैन पे एक और निकल गया। चलो तुम भी स्पाइडरमैन, यहीं पे रहो, सबके साथ में रहो अच्छे से। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। वाह, बहुत बढ़िया। इतने सारे खिलौने निकल गए। वाह, अरे अब क्या, अब तो गाड़ी भी है। वाह, ये तो कार है, येलो कलर की कार, कितनी सुंदर लग रही है कार। ये तो बहुत प्यारी कार है। चलो इस कार को भी बाहर निकाल देते हैं। ये कार तो बहुत प्यारी लग रही है कार। चलो तुम भी बाहर आ जाओ, ये मस्त कार कितनी सुंदर है। चलो तुम भी ये पे रहो, इन सभी के साथ में रहो। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे खुदाई करते हैं। अरे एक और जानवर बचा हुआ था, ये तो कितना खतरनाक जानवर है। चलो तुम भी यहीं पे रहो, तुम्हें भी निकाल देती हूँ। इतने सारे खतरनाक जानवर है। वाह, अरे अब क्या निकलता है देखते हैं। ये तो लग रहा है कि ऑटो रिक्शा। हाँ, ये तो ऑटो ही रिक्शा है। वाह, कितना प्यारा ऑटो रिक्शा है, कितना सुंदर है। चलो इसे भी बाहर निकाल देती हूँ, इसे भी बाहर निकाल देती हूँ और रख देती हूँ गाड़ियों के साथ में। ये भी रहेगा वहाँ पे। चलो कार के साथ ये ऑटो रिक्शा भी रहेगा। इतने सारे खिलौने निकाल दिए। अरे अब क्या निकलता है। अरे ये क्या, ये तो बस है, ऑरेंज कलर की बस, स्कूल जाने वाली बस है। कितनी प्यारी बस लग रही है। वाह, बहुत बढ़िया, कितने प्यारे लग रहे हैं। बहुत बढ़िया, तुम भी यहीं पे रहो। इतनी सारी तीन गाड़ियाँ हो गई। वाह, बहुत अच्छे। अब और निकालते हैं खिलौने, देखते हैं क्या क्या निकलता है। अरे ये क्या, अरे ये तो जेसीबी है। वाह, कितना प्यारा जेसीबी है, कितना अच्छा लग रहा है। चलो जेसीबी, तुम भी आ जाओ बाहर, तुम भी सभी गाड़ियों के साथ में रहना। इसे भी बाहर निकाल देती हूँ। चलो तुम भी यहीं पे रहो, कितना प्यारा जेसीबी है। चलो इतने सारे खिलौने निकल गए बाहर, सभी को निकाल दिए मिट्टी से। अभी कुछ और भी है खिलौने, चलो देखते हैं अब क्या निकलता है। अरे ये क्या, ये तो ट्रेन है, कितनी प्यारी ट्रेन है। वाह, बहुत अच्छे। चलो ट्रेन तुम भी यहीं पे आ जाओ, इसे भी बाहर निकाल दी। अब देखते क्या निकलता है। वाह, अरे ये तो डॉल शायद लग रही। हाँ, ये तो डॉल ही है, बहुत प्यारी डॉल है, कितनी सुंदर डॉल है। वाह, बहुत बढ़िया। चलो डॉल तुम्हें भी बाहर निकाल देती हूँ, तुम भी यहीं पे रहो। चलो इन सभी के साथ में तुम भी रहो। अब देखते हैं अब क्या निकलता है। वाह, इतने सारे खिलौने निकल गए। अब देखते हैं। अरे एक और छोटी सी प्यारी डॉल आ गई, उसकी लगती है कि ये तो बेटी है और वो मम्मा है। वाह, कितनी प्यारी है डॉल। वाह, कितनी सुंदर लग रही है। दोनों साथ में रहो तुम लोग। इतने सारे खिलौने निकल गए गड्ढे में से, तूफान में सभी खिलौने फंस गए थे। चलो इतने सारे खिलौने, रंग बिरंग के खिलौने। बच्चों चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो। बाय।